हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल जीवन कनेक्शन। आज मैं बात करने वाली हूँ कफ से रिलीफ देने वाली कुछ होम रेमेडीज के बारे में। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं, दिन भर खास के गले में दर्द हो रहा है, तो आज मैं वीडियो में बताए गए 4 कारगर घरेलू उपाय जो लेने के बाद तुरंत मिलेगा गले का आराम। ड्राई कॉफ या सूखी खांसी सर्दियों में एक आम समस्या है, इसलिए इसे समझना और सूखी खांसी के लिए घरेलू उपचारों को अपनाना बहुत जरूरी है। खांसी 2 तरह की होती है, पहला अनुत्पादक और दूसरा उत्पादक। एक अनुत्पादक खांसी को आमतौर पर सूखी खांसी के रूप में जाना जाता है। यह म्यूकस पैदी नहीं करती है, जबकि एक उत्पादक खांसी फेफड़ों को साफ करने के लिए बलगम या कफ पैदा करती है। आमतौर पर सूखी खांसी आपके फ्लू या जुकाम के बाद हफ्तों तक रहती है। सर्दियों में बहुत से लोग सूखी खांसी से परेशान रहते हैं, जिससे कई बार छाती में दर्द तक महसूस होता है। ऐसे में आज मैं आपकी सूखी खांसी से छुटकारा पाने के लिए कारगर उपाय लेकर आई हूँ। सूखी खांसी से छुटकारा कैसे पाएं? हाउ टू गेट रिड ऑफ ड्राई कॉफ। 1. कच्चा शहद। शहद सूखी खांसी के लिए सबसे पुराने घरेलू उपचारों में से एक है। यह एक नेचुरल सूजन रोधी है और आपके गले को प्रोटेक्ट करता है। इसमें रोगाणुरोधी प्रभाव होते हैं जो मामूली जीवाणु या वायरल संक्रमण को कम कर सकते हैं। यह वयस्कों के साथ साथ बच्चों के लिए भी सबसे अच्छा विकल्प है, लेकिन इसे 2 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं देना चाहिए। शहद अधिक लार उत्पन्न करने के लिए लार ग्रंथियों को ट्रिगर करता है। ये लार आपके वायुमार्ग को क्लियर करता है और आपकी खांसी को कम करता है। अपनी सूखी खांसी को नियंत्रित करने के लिए दिन में 1 से 3 बार 1 बड़ा चम्मच शहद लें। आप 1 कप गर्म पानी या हर्बल चाय में शहद मिलाकर भी ले सकते हैं और इसे दिन में 2 बार पी सकते हैं। 2. हल्दी। सूखी खांसी दूर करने का एक और मल्टीफंक्शनल उपाय हल्दी है, जिसमें कर्क्यूमिन होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसलिए ये सभी सूखी खांसी सहित कई समस्याओं के लिए फायदेमंद होते हैं। हल्दी सदैव पुरानी एक आयुर्वेदिक औषधि है जो गठिया से लेकर सांस की बीमारियों का इलाज कर सकती है। गले में जलन से बचने के लिए आप गर्म दूध या गर्म चाय में 1 चम्मच हल्दी मिला सकते हैं और रात को सोने से पहले इसका सेवन कर सकते हैं। 3. अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ साथ बेचैनी से राहत दिलाने में मदद करते हैं। यह सूखी खांसी के लिए प्रभावी घरेलू उपचारों में से एक है, क्योंकि यह एक कफ निस्सारक है जो म्यूकस को बाहर निकाल देगा और खांसी के लक्षणों की तीव्रता को कम करेगा। आप चाय में अदरक मिलाकर पी सकते हैं, ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। आप आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गर्म पानी में मिलाकर दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। इसका अल्टरनेट रूप से 1 बड़ा चम्मच अदरक का रस और कच्चा शहद मिलाएं और इसे दिन में 2 बार लें। ध्यान दें कि बहुत ज्यादा अदरक आपके पेट को खराब कर सकता है। 4. स्टीम। सूखी खांसी के लिए भाप में सांस लेना सबसे अच्छा घरेलू उपचार है, क्योंकि यह बलगम को ढीला करने में मदद करता है। आप अतिरिक्त उपचार के लिए इसमें कई एसेंशियल ऑयल भी जोड़ सकते हैं। यहाँ तक कि गर्म भाप सूखे और परेशान नाक के मार्गों को मॉइस्चराइज करने, गले के दर्द को कम करने और खांसी की गंभीरता को कम करने में मदद कर सकती है। भाप बनाने के लिए बस गर्म पानी से भरा 1 बड़ा कटोरा लें। नीलगिरी तेल, रोजमेरी तेल और टी ट्री ऑयल जैसे एसेंशियल ऑयल की कुछ बूंदें ऐड करें। अपने सिर पर एक तौलिए के साथ कटोरे के ऊपर झुकें और 5 मिनट के लिए वाष्पों को अंदर लें। लेकिन ध्यान रखिए, अगर भाप आपकी त्वचा पर ज्यादा गर्म लगती है तो इसे तुरंत बंद कर दें। आप गर्म स्नान भी ले सकते हैं और बाथरूम को भाप से भर के उससे भाप ले सकते हैं।
थोड़ी देर तक इस भाप में रहें जब तक आपको यह महसूस न हो कि लक्षण कम हो गए हैं। 5. नमक के पानी के गागल। नमक के पानी से गागल करने की सलाह दी जाती है क्योंकि ये गले की खराश को कम करने में कारगर होते हैं। खारा पानी ऑस्मोटिक है जो तरल पदार्थों की दिशा को बदलता है। यह दर्द वाली जगह से नमी को खींच लेता है जो सूजन को कम करने के साथ साथ सूखी खांसी के कारण होने वाली जलन को कम करने में मदद करता है। एक गिलास गर्म पानी लें और उसमें आधा चम्मच नमक मिलाएं। गागल करने से पहले इसे थोड़ा ठंडा होने दें। इससे पहले कि आप इसे बाहर थूकें, खारे पानी को आपके गले के पीछे कुछ सेकंड के लिए रुकना चाहिए। प्रॉपर इफेक्ट के लिए इसे कुछ दिनों तक दोहराएं। खांसी में सुधार होने तक दिन में कई बार नमक के पानी से गागल करें। छोटे बच्चों को गर्म पानी से गागल नहीं करना चाहिए क्योंकि नमक के पानी से गागल करने से वे इसे निगल सकते हैं जो हानिकारक हो सकता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो यही तक। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना और ऐसे ही वीडियो रेगुलर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाना न भूलें। फिर मिलते ही अगली वीडियो में। थैंक यू।